शुरुआत करते हैं ट्रेन के साथ। इस ट्रेन में आपको मस्त डोरेमोन, नोबिता और उनके बाकी फ्रेंड्स की पिक्चर्स मिलेगी। इनफैक्ट अंदर से भी ये ट्रेन पूरी की पूरी डोरेमोन की थीम का बनाया गया है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस ट्रेन में बैठकर आप पूरे शहर में घूम सकते हो, नज़ारे का मज़ा ले सकते हो। और एक चीज़ जो इस ट्रेन को यूनिक बनाती है वो है इसके गेट्स, जो एकदम डोरेमोन के एनीवेयर डोर के जैसा बनाया गया है। यार कोई तो ले जाओ जापान मुझे।